देखिए गाइज, इधर ये हम लोग का पेड़ है अमरूद का, जो कि अभी छोटा छोटा है, देख सकते हैं आप, छोटा छोटा है अभी। चलिए आगे दिखाते हैं। और ये देखिए, ये है क्या जो बोलते पता नहीं है, मगर बहुत ही अच्छा है ये। और इसमें ख़ास बात ये है कि ये बहुत जल्दी जल्दी, हाँ, इसे हमारे भाषा में कुंदरी कहा जाता है, जो कि बहुत अच्छा नाम है। ठीक है गाइस।